الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد محترم حضرات اس کائنات میں زندگی گزارتے ہوئے مومن پر اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے جو ذمہ داریاں عائد ہوتی ہیں ان میں سے ایک اہم ذمہ داری یہ بھی ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ اسے جس حال میں رکھے جہاں رکھے جیسا رکھے اللہ کے فیصلے کو قبول کرے شکایت نہ کرے فیصلوں کو قبول کرنا اور شکایت نہ کرنا یہ ہر مسلمان پر ضروری ہے ہاں اسلام یہ ضرور کہتا ہے کہ اگر اللہ تعالیٰ نے آپ کے حق میں جو فیصلہ کیا ہے وہ فیصلہ آپ کے لیے تکلیف دہ ہے اس میں آپ کو تکلیف محسوس ہوتی ہے تو آپ صبر کریں صبر کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ طبیعت پر ناگوار گزر رہا ہے نقصان ہو رہا ہے لیکن آپ اور میں پھر بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کا فیصلہ سمجھ کر اسے منظور کرتے ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ کا فیصلہ سمجھ کر اسے ہم منظور کرتے ہیں تو اسلام کی یہ تعلیم اصل میں ہم اور آپ کو سمجھنے کی ضرورت ہے خاص طور پر جو حالات ہمارے سامنے ہیں آپ کو پتا ہے کہ آج رات سے لاک ڈاؤن کا اعلان ہے جس کے نتیجے میں بہت ساری مشکلات کا آدمی سوچ کر جو ہے ابھی سے پریشان ہو رہا ہے چاہے وہ عبادتوں کے تعلق سے ہو یا عبادتوں کے علاوہ اپنے کاروبار کے حوالے سے ہو یا پھر یہ کہ اپنی ذمہ داریوں کو چھوڑ کر گھر بیٹھے رہنے سے متعلق ہو تو اللہ تبارک و تعالیٰ کی مرضی کے بغیر دنیا میں کچھ نہیں ہوتا اب اللہ تبارک و تعالیٰ ہی کے حکم سے اگر ایسا کچھ ہو رہا ہے کہ یہ لاک ڈاؤن ہونے جا رہا ہے تو پھر یہ ہماری اور آپ کی ذمہ داری ہے کہ اللہ تعالیٰ کے اس فیصلے کو قبول کریں گرچہ انسان اس کا سبب بن رہے ہیں انسان انسانوں کے حق میں بظاہر فیصلے لیتے نظر آ رہے ہیں لیکن یہ فیصلہ اگر ہو گیا ہے تو ہم اس پر راضی رہ کر اس میں اللہ تبارک و تعالیٰ کی رضا اور خوشنودی حاصل کرنے کی کوشش کریں میں اس حوالے سے دو یا تین باتیں صرف آپ کے سامنے اہم رکھ کر گفتگو ختم کرنا چاہتا ہوں پہلا مسئلہ یہ رکھنا چاہتا ہوں دیکھیے کہ اسلامی شریعت یہ کہتی ہے کہ آپ بیماری کے سلسلے میں اس ضابطے کو یاد رکھیں بیمار کرنے والا صرف اللہ تعالیٰ ہے شفا دینے والا بھی صرف اللہ تبارک و تعالیٰ دنیا کے کسی بھی چیز کے اندر خود بخود اپنے طور پہ کسی کو نفع نقصان پہنچانے کا مکمل اختیار اللہ نے کسی کو نہیں دیا وہ نفع و نقصان صرف اللہ تعالیٰ کے ہاتھ میں ہے لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس دنیا کے اندر نفع کے بھی کچھ اسباب بنائے ہیں نقصان کے بھی کچھ اسباب بنائے ہیں اسلام یہ سکھاتا ہے کہ دیکھو اگر تمہارا ایمان بہت مضبوط ہے کہ اللہ تعالیٰ ہی نفع و نقصان پہنچانے والا ہے تو اس کا یہ مطلب نہیں کہ جو نفع کے نقصان اسباب ہیں ان کو چھوڑ کر یقین رکھو اللہ نے میرے حق میں نفع رکھا ہے تو نفع ہوگا ہی نہیں آپ اگر یہ ایمان رکھتے ہو کہ اللہ تعالیٰ ہی نفع و نقصان کا مالک ہے تو آپ یہ کہیں چونکہ میرا ایمان اللہ پر ہے اور پورا توکل میرے اندر ہے اس لیے میں کسی سے ڈرتا نہیں ہوں کسی بیماری سے کسی احتیاط کی ضرورت نہیں اسلام کہتا ہے کہ نہیں اسلام یہ کہتا ہے کہ توکل یہی ہے کہ آپ اسباب اختیار کریں لیکن آپ کا دل اسباب سے نہ جڑ کر اللہ سے جڑا رہے تو آج یہ جو صورتحال ہمارے سامنے آنے والی ہے اس میں سب سے پہلا مسئلہ یہ ہے کہ ایسی کوئی نادانی ہم سے نہ ہو کہ ہم اللہ پر ایمان کا مطلب یہ سمجھیں کہ بد احتیاطی کریں احتیاط کے نام پہ جو اسباب دنیا میں اللہ نے رکھے ان کو اختیار کرنے سے پرہیز کریں ایسا نہیں ہونا چاہیے اس لیے جب آپ سے کہا جا رہا ہے گھروں میں رہو تو آپ گھروں میں رہیں آپ سے کہا جا رہا ہے کاروبار بند رکھو تاکہ آپ کو نہیں تو آپ کے ذریعے دوسرے کو نہ ہو یا آپ کی دکان پر آتے جاتے ایک دوسرے سے لوگ متاثر نہ ہو تو آپ اس کا خیال رکھیے اور آپ کو جب عبادت کے تعلق سے یہ مسئلہ آپ کے سامنے رکھا جا رہا ہے کہ مسجدوں کے سلسلے میں بھی
अगर गुंजाइश नहीं निकाली जा रही है, इजाजत नहीं दी जा रही है, तो मस्जिदों तक आना और आने के बाद इंतजामिया की नजर में आके लाठी वगैरह खाना, ये इस्लामी शरीयत आपको इसका हुक्म नहीं देती है। इस्लामी शरीयत की नजर में जो छूट आपको मिलती है वो बारह आपके सामने अहले इल्म ने रखी है, शरई हवालों से रखी है कि कितनी छूट आपको है, तो आप उसका ख्याल रखिए। अपनी तरफ से फैसले लेना, अपनी तरफ से करने न करने का इख्तियार अपना तय करना ये मुनासिब नहीं है। ये पहली बात है जो आपको याद रखनी चाहिए। और दूसरी बात जो मैं आपको बताना चाहता हूं वो ये कि हमेशा एक बात याद रखिए, एहतियात अकलमंदी की अलामत है, डरना जो है ये अकलमंद की अलामत नहीं है। आप एहतियात पूरी रखें लेकिन बीमारी का डर अपने दिलो दिमाग में, अपने खानदान कबीले में बसने न दें। यह बात बड़ी अहम है, इसे याद रखना चाहिए कि हमारे समाज के अंदर खास तौर पर सोशल मीडिया के जरिए जो न्यूज आती है, जो तस्वीरें आती हैं, जो वीडियोज आते हैं, उन सबको देखकर एक तबीयी चीज है, इंसान के अंदर एक किस्म का खौफ पैदा होता है। आदमी को यह करना चाहिए कि असबाब इख्तियार करें जो एहतियात के कबील से हों, उन असबाब को छोड़ें जो आपको खामखा खौफ ज़दा करते हो। आपको अगर इस्लामी शरीयत की नजर में तिब्बी नाहिये से या फिर दुनिया के तजर्बे की रोशनी में एक जाबिता दिया जा रहा है कि एहतियात करना है तो आप एहतियात कर लें। जरूरी नहीं कि वो एहतियात करने के लिए लोगों को डराया जाए, उनको खौफ ज़दा किया जाए, या ये भी जरूरी नहीं कि आप उन तस्वीरों को देखें तभी आप एहतियात करें, यह नहीं होना चाहिए। होना यह चाहिए कि आप अपने आप को, अपनी और अपने घर बार और पूरे समाज के लोगों की सेहत और उनकी हिफाजत के जज्बे से अपने आप को मोहतात बनाए, एहतियात का पाबंद बनाए, लेकिन डर और खौफ की बात को अपने दिलो दिमाग में, अपने समाज में पनपने न दें। लोग कहते हैं कि बीमारी से ज्यादा बीमारी का खौफ होता है, और यह तजर्बाकार डॉक्टरों का कहना है कि खुद इस वबा के अंदर जो बीमार मुबतला हुए हैं, हिम्मत के साथ जिन्होंने मुकाबला किया है, अक्सर बीमारी को वो नजात पाने में मुआविन साबित हुई है उनकी हिम्मत। और जो मरीज डर गए हैं, अक्सर व बेशतर उनका डर उस बीमारी के ज्यादा नुकसान देने का सबब बन गई है, ये तजर्बेकार डॉक्टरों का कहना है। तो ऐसे माहौल में आप खौफ ज़दा ना हो, हिम्मत बंधाएं एक दूसरे की, और एक दूसरे के अंदर खौफ फैलाने के बजाय एक दूसरे को हिम्मत देने का सबब बने। यह बड़ा अहम मामला है। बीमारियों की तादाद बढ़ रही है, मैं ये बात बताना चाहूंगा, हुकूमत की तरफ से गाइडलाइंस के तौर पर यह बात हिदायत जारी की गई है कि कोविड से रिलेटेड कोई भी खबर अवाम उन्नास अपने ग्रुप में ना फैलाए। अब इसको देखने वाले इस नजर से भी देखते हैं कि हुकूमत इस सिचुएशन को हैंडल करने में नाकाम हो रही है, इसलिए वो चाहती ये है कि लोगों को पता ना चले ज्यादा कितना नुकसान हो रहा है, लोगों को पता ना चले ताकि अपनी इमेज को बचा सके। हो सकता है कि इसमें सच्चाई हो सकता है कि यह बात सही हो कि वाकई मानों में नाकामी छुपाने के लिए, अपनी गलतियों को छुपाने के लिए भी कहा जा रहा हो, लेकिन इसके बावजूद यह तो अपनी जगह पे हकीकत है कि यह खबरें अवाम में जा रही हैं तो लोगों के दिलों के अंदर पैदा होने वाला खौफ ज्यादा नुकसानदेह साबित हो रहा है। तो ऐसी सूरत हाल में यह हमारी और आपकी जिम्मेदारी बनती है कि हम और आप लोगों के जहनी सुकून की हिफाजत करने की कोशिश करें, लोगों को जहनी बीमारियों से बचाने की कोशिश करें, लोगों के अंदर खौफ और हरास की कैफियत पैदा होने से परहेज करें। इसलिए यह बड़ा अहम मामला है कि एहतियात पूरी रखें, डर जरा बराबर ना रखें अपने दिल के अंदर। आप निडर रहें, आप भी, आपके घर में भी, सब भी अल्लाह पे तवक्कुल रखें, और जो असबाब अल्लाह ने दुनिया में रखे उनको इख्तियार करके जिंदगी गुजारें, यह जरूरी है। और आखिरी एक बात पे कहकर अपनी गुफ्तगु खत्म कर लूंगा, और वो बात यह है कि देखिए, मुश्किल औकात में इंसान इंसान का सहारा बनता है। अल्लाह तबारक व तआला ने इंसान को एक मुआशरती किस्म का हैवान जानदार बनाया है, यानी वो जो अपने ही जैसे इंसान हम जिन लोगों से मिलकर उनके साथ मुलाकात करके ज्यादा इत्मीनान महसूस करता है। हत्ता के बाद लोगों ने लिखा कि इंसान लफ्ज खुद उनसे बना, उनसे यानी मानूस होना, अपने जैसे लोगों से मिलता है तो मानूस होता है। अब ये लॉकडाउन की जो सूरत हाल है इसमें आदमी एक दूसरे से कट जाता है, मेल जोल कम हो जाता है, अपने घर में एक तरह से कैद हो जाता है। यह चीज इंसानों की तबीयत और उनके मिजाज पे बहुत नुकसान मुरतब करने वाली हो सकती है, लेकिन जरूरी भी है, एहतियात जरूरी भी है।
और दूसरी तरफ ये लोगों से कटकर जीने का मामला भी लोगों के लिए नुकसानदेह हो सकता है। ऐसी सूरत में हमें क्या करना चाहिए? देखिए, अल्लाह तबारक व तआला ने मुश्किलात में आसानियों के बहुत सारे जरिए पैदा किए, ये अल्लाह की सुन्नत है। अक्सर मुश्किल औकात में बहुत सारे अल्लाह ताला की तरफ से सहारे पहले से फराहम शुदा होते हैं। आज आपको यह करना चाहिए कि आपके अपने जो मोबाइल हैं, ये जो मोबाइल आपके पास तकरीबन हर फर्द के पास हैं, कोशिश ये कीजिए कि इस लॉकडाउन की मुद्दत में इन मोबाइलों के जरिए एक दूसरे से राबिता रखिए, हालचाल पूछिए, हिम्मत दिलाइए, एक दूसरे के साथ जो है अच्छे वक्त गुजारने की कोशिश कीजिए। वैसे आपका वक्त इबादत के लिए माह रमजान के अंदर, लेकिन इस इबादतों के दौरान अगर इस नीयत से कि एक मेरा भाई अपने आप को तन्हा महसूस ना करे, वो डिप्रेशन में ना जाए, वो किसी किस्म के जहनी तनाव में ना आए, इस मकसद से मैं अपने भाई, अपने रिश्तेदार, अपने मुतालिकीन से राबिते में रहूंगा, तो आपका ऐसा करना भी एक इबादत, ये भी एक इबादत है। तो ये जो लॉकडाउन की मुद्दत है ये मुश्किल हो जाती है, खास तौर पर ऐसे लोग जिनका घर बार नहीं है। आप जानते हैं आपके मिलने जुलने वाले, आपके मुतालिकीन पड़ोस में, या उनके मुतालिकीन हैं लेकिन उनका मेल जोल कम है, तो आप कोशिश कीजिए, उनसे राबिता कीजिए, हालचाल पूछिए, एक दूसरे को तसल्ली दीजिए, हिम्मत बंधाइए, एक दूसरे को मशवरा दीजिए। और अल्लाह ना करे अगर कोई वाकई मानों में बीमारी का शिकार हो जाए, कोई भी इंसान अगर बीमारी का शिकार हो जाए, आप यकीन कीजिए उस बीमारी की हालत में आपका एक काल, आपके दो बोल, आपकी हिम्मत की दो बातें उस पर बसा औकात दवा से ज्यादा कारगर साबित होती, दवा से ज्यादा उसके हक में फायदा मंद साबित होती। तो करने के काम यह है कि यह बजाहिर लॉकडाउन में हम कैद हो जाते हैं, लेकिन इसके बावजूद अल्लाह ताला के दिए हुए वसाइल का अगर आदमी इस्तेमाल करे तो हम कैद होकर भी एक तरह से आजाद रह सकते हैं, एक दूसरे से राबिते में रह सकते हैं, बातचीत कर सकते हैं। इस मामले को संभालने की कोशिश कीजिए, हम बाहम मिलकर इस बीमारी का मुकाबला करेंगे, अल्लाह से मदद तलब करेंगे, अल्लाह की मदद आएगी, बीमारी से इंशाअल्लाह नजात मिलेगी। उससे पहले अल्लाह ताला ने जो आजमाइश हमारे हक में लिखी है वो आजमाइश होगी, लेकिन अगर हम जैसे मैंने इब्तिदा में बात कही अल्लाह का फैसला समझकर उससे राजी रहेंगे, मुश्किल हो रही है, तकलीफ हो रही है, सब्र करेंगे, और अगर अल्लाह ने हमें महफूज रखा है शुक्र करेंगे, तो हमारा सब्र और शुक्र इस बीमारी को भी एक इबादत बना देगा। इसलिए अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला मुझे और आप सभी हजरात को, तमाम सामईन को, सुनने वालों को अल्लाह तबारक व तआला इन बातों को याद रखकर आने वाले ये जो मुश्किल दिन है इनमें आसानियां एक दूसरे के लिए पैदा करने की तौफीक अता फरमाए। आमीन व आखिर दुआना अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।